मछली खा खा के गांव वाले बोर हो चुके हैं, इसलिए रात के अंधेरों में पकड़ी जाती हैं ये क्रेफिश, जो खाने में होती हैं बड़ी ही लजीज। सबसे पहले इन्हें पकड़कर घर लाया जाता है और वहां इन्हें अच्छी तरह साफ करते हैं। इसके बाद क्रेफिश को डीप फ्राई करके अलग कर लेते हैं। फिर उसी कढ़ाई में अदरक, लहसुन, खड़े मसाले और स्पाइसी चिली पेस्ट को भूनकर एक जबरदस्त मसालेदार बेस तैयार किया जाता है। अब क्रेफिश को वापस डालकर अच्छी तरह मिक्स किया जाता है। ऊपर से कटे हुए प्याज, सेलरी और थोड़ा ब्रॉथ डालकर इसे ढक दिया जाता है ताकि सारे मसालों का जायका अंदर तक अच्छी तरह घुल जाए। और लीजिए, बनकर तैयार है गांव की सबसे महंगी क्रेफिश की दावत।